आरोप लगातार लग रहे हैं कि योगी जो कार्रवाई कर रहे हैं या उनका जो बुलडोजर चल रहा है वो धर्म देखकर चल रहा है, और यहाँ के मुसलमान भी यही कह रहे हैं यूपी के कि मुसलमान का नाम सुनते ही 20 डंडे और फालतू मारती है पुलिस। मैं भी तो पिछले 8 साल से आरोप लगा रही हूँ कि जितना भी मौलवी मुल्ला है सब बेहुदा बदतमीज़ है। मैं भी तो बोल रही हूँ कि मुसलमान के जितने भी आवारा अब्दुल्ले हैं सबके पैंट का जिप खुला ही रहता है रेप करने के लिए। मैं भी तो कह रही हूँ कि कुरान में ऐसी कई आयतें हैं जो विवादित हैं जिसको बैन कर देना चाहिए। मैं भी तो आरोप लगा रही हूँ कि मदरसे में अश्लीलता का नंगा नाच होता है और मदरसे में हिंदुओं के ख़िलाफ़, राष्ट्रभक्ति के ख़िलाफ़, देश के ख़िलाफ़ बहुत सारी जहर जो है वो मुसलमान बच्चों के दिमाग में घोला जाता है। तो इन सारे आरोप पर कार्रवाई तो होनी चाहिए।